सो गाइस अभी हमारे हाथ में है वो बैट जो कुछ समय पहले 2 हिस्सों में हो गई थी। जो आपने देखा होगा पिछली वीडियोस में, ये यहाँ से पूरी यहाँ तक टूट गई थी। तो हमने किया इसको रिपेयर और अभी कर रहे हैं इसकी टेस्टिंग। और गाइस तो मैंने काफ़ी बड़े बड़े शॉट्स खेले इससे और ये अभी भी वैसा ही है। तो इसमें स्ट्रेंथ आ चुकी है वापस, हम इससे बहुत अच्छे से खेल सकते हैं। सो या 8 आउट ऑफ 10 देंगे इसको। इट्स गुड।